असल वरहत लबरक अम्मा अम्मा तुम्हारे दौर में तो लोग खत लिखते थे जो महीने बाद मिलता था यह हमारा ज़माना है इसलिए बरे हाल पर मेहरबानी करो मुझे आइंदा इस बारे में कुछ न कहना बेटी की ये बात सुनकर अम्मा ने खामोशी अख्तियार की और कहा इधर आ मेरा बेटा मेरे पास बैठ जा अच्छा बेटा तुमने ठीक किया बाकी तुम्हारी अम्मा को इस बिजली भरी डब्बी के बारे में नहीं पता ये क्या है और वो जो तो बैग में इस बड़ा सा बिजली का टीवी लेकर जाता है इसका भी नहीं पता ये अजीब चीजें हैं लेकिन एक सवाल पूछो मेरा बेटा क्या तुम्हें अपनी अनपढ़ अम्मा के हाथ का बना साग और मक्खन खाना पसंद है जी जी अम्मा बहुत पसंद है अच्छा वो जो पिछली सर्दियों में तुम्हारी इस अनपढ़ अम्मा ने तेरे लिए सोल्डर बनाया था वो पसंद आया हाँ हाँ अम्मा लेकिन ये तो क्यों पूछ रही है ऐसे ही जरा देख लो हम अनपढ़ लोगों की कोई काम चंगे भी हैं कि नहीं अच्छे बेटा ये बता तूने कभी चरखा चलाया है वो सामने जो मशीन है जिससे धागा बनता है नहीं अम्मा अच्छा जब तू तो बाहर जाता है तो लोगों ने कभी कहा कि तेरे कपड़े सही धुले हैं या नहीं या तेरी अम्मा को कपड़े धोने नहीं आते नहीं अम्मा भला लोग ऐसा क्यों कहेंगे तू तो बहुत अच्छे कपड़े धोती है अच्छा मतलब कि तेरे बचपन से लेकर अब तक तुझे अपनी अनपढ़ माँ की वजह से शरदमंदगी नहीं उठानी पड़ती हाँ अम्मा यह बात तो है लेकिन बेटा मुझे हर लम्हा तेरी वजह से शरदमंदगी उठानी पड़ती है मैंने हमेशा एक ही बात कही वक्त के साथ साथ मेरा बेटा सीख जाएगा पता है बचपन में जब तू लड़कर आता था लोगों के सामने जब तेरे क्लास में नंबर थोड़े आते तो भी तो खानदान में जब तू कपड़े गंदे करता तो भी फिर जब तू बड़ा हुआ तो तू ऊंचा ऊंचा बोलने लगा अपनी अम्मा को बहरा बना दिया तो भी और आज और आज जब तू तो नौकरी करता है तो भी कहता है अम्मा तू तो अनपढ़ है दोस्तों में बैठकर तू और तेरा दोस्त अपनी अम्मा बाप को जाहिल कहते हैं हाँ बेटा तुझे वो काम नहीं आते जो मुझे आते हैं और मुझे वो काम नहीं आते जो तुम करते हो हर ज़माने की अपने और अपना इल्म है और इल्म तो वो काफी है जिससे पुरसकून जिंदगी गुजार सकते हैं और तेरी अम्मा के पास साग पकाने का मक्खन बनाने का सिलाई कढ़ाई का इलम था तेरी अम्मा के पास कपड़े अच्छे धोने का इलम है याद रख जिस दिन मैं मर गई ना उस दिन तुझे समझ आएगी कि अम्मा की साइज क्या थी लेकिन बेटा अली अगर कोई इल्म तुम्हें दूसरों को जाहिल कहने और समझने पर मजबूर करता है कोई इलम दूसरों को हकीर समझता है तो वो इलमी नहीं इबलीसी हुआ बेटा जिंदगी में तीन वजह से अगर किसी को शर्मिंदा होना पड़े तो याद रख ऐसे इलम से तेरी अम्मा के चोले की हवा बेहतर है अली को तो अम्मा की साइंस बहुत देर में समझ आई जब अम्मा गुजर गईं, रोज रोटी कपड़ा और प्यार हर वक्त कौन देता अब बाहर जाने से पहले दुआई देने वाला कोई नहीं था अब घर दाखिल होते ही पूरा दिन अली पर क्या बीता उसकी केमिस्ट्री को पढ़ने वाला कोई नहीं था कहा से लाए माता चुमने वाली अम्मा आज हमारे इर्द गिर्द कितने ही लोग हैं जो बाप को अनपढ़ समझते हैं कई तलबा तो बहसो मुहसा में जाहिल का लफ्ज तक इस्तेमाल कर देते हैं लेकिन याद रखें अम्मा ने दुरुस्त कहा था हर दौर के अपने तकाजे होते हैं इन्हें पिछले दौर से मुजना नहीं किया जा सकता और ना ही करना चाहिए आपके मेरे माँ बाप ने अपने दौर की के साइंस के मुताबिक जिंदगी गुजारी और हमें पढ़ाया लिखाया और हमें अपने दौर की साइंस के मुताबिक जीना और अपनी औलाद को सिखाना है अम्मा मोबाइल के खिलाफ ना थी और ना आज है अम्मा को इस कलमोहे की ज्यादा इस्तेमाल के खिलाफ है जिसने इससे इसका अली छीन लिया अब वो बड़ा हो गया पहले अम्मा को स्कूल से आकर स्कूल की सारी बातें सुनाता था अब इसके पास ऑफिस के बाद वक्त ही नहीं सारी दुनिया को ग्रुप बनाकर तहरीरी पैगाम भेजता है लेकिन अम्मा से बात नहीं करता अम्मा तो आज भी उसको तैयार करती है और अपनी ड्यूटी करती है लेकिन वो जो अम्मा का वक्त था वो ये मोबाइल खा गया अम्मा के हकूक मोबाइल ने खा ली इसलिए अम्मा गुस्सा होती है कहीं आप भी ऐसा तो नहीं कर रहे सोचेगा जरूर लम्हा फिकरिया है अम्मा हमारी जन्नत है और जन्नत नाराज हो गई ना तो जिंदगी बेसकून हो जाएगी याद रखिएगा मां बाप कभी अनपढ़ नहीं होती घर में बैठी बूढ़ी अम्मा मेरे कुछ बोले बना मेरा दिल पढ़ लेती है खुदा अपने बाप को वक्त दीजिए वरना आपकी औलाद के दौर में तो टेक्नोलॉजी इससे भी फास्ट होगी और फिर आज तुम्हारी लिखी कहानी तुम पर दोहराई जाएगी शिकवा ना करना काश के ये बात तेरे दिल में उतर जाए ख्वाहिश सिर्फ इतनी है कोई गुमराही के रास्ते पर जाते जाते रुक जाए और ना भी रुके तो सोच में ज़रूर पड़ जाए ज़रूर पड़ जाए